तो हेलो गाइस, हम लोग को आज दूसरा ऑर्डर मिल गया है। देखिए ईंट लोडिंग का, हमारे ट्रैक्टर का। आप लोग को दिखा रहा हूँ। ये हम लोग का दूसरा ऑर्डर है। हम लोग इस ईंट को डोंगाधरा से कोतबा डिलीवर करेंगे। हम लोग का ज़्यादातर ट्रिप कोतबा और रोकबार रहता है। अगर आप लोग को पहले से पका हुआ ईंट चाहिए तो हम लोग को कांटेक्ट कर सकते हैं।